देखने ये करनी आ रही है ये बस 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 गड्डी बस फ्री छोड़ो और फ्री छोड़ो दोनों दर्द कम हुआ मैं दर्द कम हुआ है कम लगा बस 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 परेशान नहीं जो छोड़ो इधर छोड़ो इधर छोड़ो क्या हुआ थोड़ा चेहरा भी देखा अब चेक करना अपने नेक को घुमा के देखो नेक को अब कोई खिंचाव तो नहीं आ रहा अब तो नहीं है थोड़ी देर बस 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 लेट लो बस बस